कराम मोहतरम भाइयो और बहनोल्लाबरकू अल्लाह पाक से दुआखे अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियाँ दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत वाली जिंदगी अदा फरमाए नाजरीन आज हम एक नए टॉपिक के साथ एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं आज का जो हमारा टॉपिक है वो है उजलाती खुश्क गर्म मिजाज इसकी क्या क्या अलामत हैं कैसे इस तहरीक की पहचान की जाती है और फिर इसका इलाज कैसे किया जाता है तो इस हवाले से पहले वीडियो में बना चुका हूं लेकिन कुछ जरूरी बातें हैं और नई हमारी जो तहकीक है उस हवाले से मैं आपको आज इनशा ब्रीफ करूँगा इस तहरीक के अंदर हमें क्या क्या मसाइल सामने आ रहे हैं और किस तरीके से इलाज कामयाब हो रहा है और किस तरीके से इलाज नाकाम हो रहा है तो ये तमाम तर मालूम आज की इस वीडियो में आपको मिलेगी तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं या अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन, घंटी के निशान को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो से मुस्तफ होते रहें नाजिम कानून मुफरत आजा की तीसरी तहरीक उजलाती गुदी खुश्क गरम मिजाज इसको खुशकी की तहरीक भी कहते हैं और ये दिल की मशीनी तहरीक है गैर इरादी उजलात की यह तहरीक है ये नौजवानों की फितरी तहरीक है इसके अंदर खुश्की ज्यादा और गर्मी कम होती है जब ये तहरीक मौत दल रहे और ये तहरीक जब तक गैर तबी ना बन जाए तब तक ये बहुत ही अच्छी तहरीक होती है बहुत ही अच्छा ये मिजाज होता है नौजवान का ये फितरी मिजाज है इसके अंदर नौजवान हार्ड वर्कर होता है नौजवान बहुत तेजी से इसमें काम करता है लेकिन जब ये तहरीक गैर तबई बन जाती है इसके अंदर शिद्दत आ जाती है खुश की इसके अंदर बढ़ जाती है तो बहुत सारी अलामत नमूदार होती हैं बहुत सारे मसाइल इस तहरीर के अंदर खड़े होते हैं और मरीज जो है इस तहरीक का वो शिद्दत मर्द से बहुत तकलीफ से गुजरता है मैंने पहले इस हवाले से जो वीडियो बनाई थी उस वीडियो के अंदर मैंने जो अलामत बताई थी उसमें से काफी ऐसी अलामत हैं जो इस तारीख के अंदर नहीं देखी गई वो किताबों के अंदर तो दर्ज हैं कि ये ये अलामत जो है वो इस तारीख की हैं लेकिन जब मरीज को देखा गया जब उसकी नमज देखी गई और जब उसकी तश्ीस की गई तो बहुत सारी अलामत जो है वो उजलाती गुदी के बजाय उजलाती आसाबी में नजर आने लगी जैसे मालिक हो गया है ये उजलाती हुदी में नहीं होती बल्कि ये उजलाती आसाबी का मर्द है इसी तरह आंखों में सुर्खी होना ये भी उजलाती आसाबी तहरीक का मर्ज है कान का दर्द होना यह भी उजलाती गुदी के बजाय उजलाती आसाबी में होता है कानों से आवाजें आना टनी होना यह भी उजलाती आसाबी तहरीर का मर्ज है किताबों के अंदर उजलाती गुदी लिखा गया फिर हॉन्ट खुश्क हो जाना ये भी उजलाती आसाबी का मर्ज है किताबों के अंदर उजलाती होती लिखा गया है अरकुलसा राइट साइड का ये भी उजलाती आसाबी का मर्ज है लेकिन किताबों के अंदर उजलाती गुदी लिखा गया है फिर फेटी लिवर होना ये ज्यादातर आसाबी उजलाती में और उजलाती आसाबी में होता है उजलाती गुदी में बहुत कम इम्कान होता है फिर हाथ पाओ का सुन होना यह भी आसाबी उजलाती या फिर उजलाती आसाबी का मर्ज है टाइफाइड होना यह भी आसाबी उजलाती और उजलाती आसाबी का मर्ज है और यह हरारत की कमी का मर्ज है फिर जल्दी बीमारियां ड़े फंसिया और चंबल ये सारे अमराज जो है वो उजलाती खुदी में नहीं होते बल्कि ये उजलाती आसाबी में होते हैं। उसके बाद राइट साइड में पथरी का होना यह भी उजलाती आसाबी का मर्ज है लेकिन इसको किताबों के अंदर उजलाती वुदी लिखा गया है फिर जकावती हिस्स ये भी उजलाती आसाबी का मर्ज है अब उजलाती हुई की जो अलामत हैं जो हमने खुद देखी है जो हमने खुद तहकीक की है हमने खुद तशीस की है जो इस नतीजे पे पहुंचे कि ये जो अलामत हैं ये है उजलाती हुदी की उसमें खूनी बवासीर होना बिल्कुल उजलाती हुदी में देखा गया है इसको बु की ज्यादती होना ये बालकात उजलाती आसाबी में भी हो जाते हैं उजलाती गुदी में भी होता है नींद की कमी होना यह भी उजलाती आसाबी और उजलाती गुदी दोनों तरीकों में यह मर्ज होता है निचले धड़ का फालिश ये उजलाती गुदी तहरीक का मर्ज है फिर आंखें अंदर की तरफ धंस जाना ये भी उजलाती गुदी का मर्ज है ये भी उजलाती गुदी कई अलामत में नक्सी ये भी उजलाती गुदी होता है, नक्रस का होना यानी घुटनों का दर्द होना ये भी उजलाती गुदी का मर्ज है गला खुश हो जाना दिल की धड़कन तेज हो जाना इख्तलाज कलब हो जाना पस्तानों का सुकट जाना जिगर का कैंसर हो जाना या लिवर सिरोसिस ये भी उजलाती गुदी मिजाज में होता है पागलपन होना टीबी होना एंजाइटी होना एजोस्पर्मिया होना खनाक यानी गला बैठ जाना आवाज बैठ जाना खूनी पेशाब आना अब ये तमाम तर अलामत जो है वो उजलाती गुदी की है और उजलाती गुदी तारीख का जो इलाज है जो कन्फर्म उजलाती गुदी हो अब इसमें ये होता है कि बाज लोग जो है वो तीन आ, उंगल पे अगर नबस आ रही है तो उसको उजलाती गुदी समझ लेते हैं नहीं अगर नबस मोटी है तो ये उजलाती गुदी नहीं है चाहे तीन उंगल पे हो या चार उंगल पे हो लेकिन वो उजलाती गुदी नहीं हो सकती उजलाती गुदी बारीक नब्ज होती है और तेज नबज होती है तो इसका इलाज आपने छह नंबर में करना है आसाबी गुदी में इलाज होता है लेकिन इसमें भी बहुत ज्यादा ख्याल रखना है कि मरीज की हरारत गरीजा का ख्याल रखना है कि ऐसा ना हो कि आप उसकी जो है वो रतूबात तो बढ़ा दें लेकिन हरारत गरीजा जो है वो उसकी कम होती जाए जिसकी वजह से फिर इसके अंदर मरीज के अंदर कमजोरी बढ़ती जाएगी तो इस लिहाज से इसको ख्याल रखना जरूरी होता है कि मरीज की आसाबी रतूबात भी बहाल करें साथ में हरारत गरीजा भी जो है वह मुनासिब मकदार में जिसम के अंदर होना जरूरी है थोड़े ऐसे के लिए आप उसकी आसाबी रतुबात बहाल कर लें फिर उसको जो है वो वह गरीजा भी उसकी आप बहाल कर दें तो इसमें आपने बहुत ज्यादा एहतियात करनी होती है कि तीन नंबर अगर तहरीक नबस महसूस हो रही है तो उसका इलाज छह नंबर में होगा लेकिन बाद सूरतों के अंदर चार और पांच नंबर में भी इलाज किया जा सकता है अब यह मर्ज पर डिपेंड होता है और ये जो है हकीम पर डिपेंड होता है वो इसको समझे मरीज का वजन देखे मरीज की उम्र देखे मरीज की जो मर्ज है उसकी शिद्दत को देखे और उसकी हरारत गरीजा को देखे ये सारी चीजें देख कर उसके मुताबिक उसका फैसला करे कि इसका इलाज मैंने चार में करना है पांच में करना है छे में करना है तो इस तरीके से आप इसका इलाज कर सकते हैं हर मरीज का इलाज तीन वाले का आप छे में ना करें क्योंकि इससे मरीज की जो है वो हरारत गीजा खार हो जाती है और मरीज जो है वो कमजोर हो जाता है तो मजीद जो है इस हवाले से मैं आगे आने वाली वीडियोस के अंदर बयान करूंगा कि इसको हमने कैसे मैनेज करना है और किस तरीके से इलाज करना है ये इसमें खुश्की होती है खुश्की के साथ गर्मी होती है तो अब खुश्की कितने फीसद है गर्मी कितने फीसद है ये डिपेंड करता है मरीज की अलामत के ऊपर और मरीज की नब्ज के ऊपर उस हिसाब से फिर इलाज किया जाता है तो उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो से आप मुस्तफ होंगे मिलते हैं इनशाला नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ईजाद अल्लाह